लगता है अब उसके घर वालों ने उसका निकाह तय कर दिया है। लगता है अब उसके घर वालों ने उसका निकाह तय कर दिया है। शायद इसीलिए वो बाजार में दुपट्टा ओढ़ कर आती होगी। शायद इसीलिए वो बाजार में। बहुत प्यार दिखाया मैंने, खुद को गिराया बेकार में। बहुत प्यार दिखाया मैंने, खुद को गिराया बेकार में। तब तू नहीं समझा, अब मैं नहीं समझूंगी, मोहब्बत गई भाड़ में। मुझे मालूम है कि अपने महबूब के साथ बैठकर उसे एक दफा मेरी याद तो जरूर आती होगी। मुझे मालूम है कि अपने महबूब के साथ बैठकर उसे एक दफा मेरी याद तो जरूर आती होगी। कहीं उसका महबूब उसके आंसू ना देख ले, इसीलिए कोई बहाना लगाकर उससे दूर जाती होगी। जन्म लिया, जिंदगी जिए और मर गए, क्या बचा? सब राख ही तो है। जन्म लिया, जिंदगी जिए और मर गए, क्या बचा? सब राख ही तो है। और इस सफर के बीच एक इश्क नाम की बीमारी आती है जनाब। क्या है इश्क? मजाक ही तो है। शायद मेरे नसीब में ही नहीं था तेरे बालों में रबड़ लगाना। शायद मेरे नसीब में ही नहीं था तेरे बालों में रबड़ लगाना। और मुझसे अच्छी किस्मत तो तेरी इन जुल्फों की ही है, जो कम से कम एक दफा तेरे होठों को छूकर तो जाती है। माना मैं तुझसे बहुत शिकायतें करती हूँ। माना मैं तुझसे बहुत शिकायतें करती हूँ। माना मैं तुझसे छोटी छोटी बात पर लड़ती हूँ। माना मैं तुझसे बहुत शिकायतें करती हूँ। माना मैं तुझसे छोटी छोटी बात पर लड़ती हूँ। माना मैं तेरे सामने हमेशा करती हूँ। माना मैं तुझसे बिल्कुल नहीं डरती हूँ। पर यार एक बात बता ना, कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ? मुझे बरसों बीत गए तेरा हंसता हुआ चेहरा देखे बिना, मगर चलो आज भी तेरी एक झलक मेरी नजर में तो आती है। मगर चलो आज भी तेरी एक झलक मेरी नजर में तो आती है। और तुझसे ठीक तो तेरी सहेलियां निकली, जो कम से कम मेरे गांव में आकर मुझे तेरा हाल तो बताती हैं। मैं चाहूँ तो इंतकाम ले लूँ अपने दर्द का, तुम्हारा सब कुछ लुट जाएगा मेरे एक इशारे पे। मैं चाहूँ तो इंतकाम ले लूँ अपने दर्द का, तुम्हारा सब कुछ लुट जाएगा मेरे एक इशारे पे। और लगता है शायद तुमने मुझे ठीक से जाना नहीं, जाके पूछो ना जरा एक बार अपनी माशूका से मेरे बारे में। वो भी कितनी भोली थी, अक्सर मेरी हालत की झूठी खबरें सुनकर मेरे गांव में आकर मुझसे मिल जाया करती थी। और मैं उसे किसी और की बाहों में कैसे देख सकता था यार, उसे बस अड्डे तक छोड़ाने में ही मेरी धरती हिल जाया करती थी। वो आया और बोला कि पछताओगी संभल जाओ। वो आया और बोला कि पछताओगी संभल जाओ। मैंने कहा हो गया तुम्हारा, अब ऐसा है बोरा दिल का दरवाजा, चुपचाप निकल जाओ। हाँ, ये वही लड़की थी जो कभी मुझसे गले मिलने के बाद खिल जाया करती थी। हाँ, ये वही लड़की थी जो कभी मुझसे गले मिलने के बाद खिल जाया करती थी। वो भी कितनी भोली थी, अक्सर मेरी हालत की झूठी खबरें सुनकर मेरे गांव में आकर मुझसे मिल जाया करती थी। बहुत प्यार दिखाया मैंने, खुद को गिराया बेकार में। बहुत प्यार दिखाया मैंने, खुद को गिराया बेकार में। तब तू नहीं समझा, अब मैं नहीं समझूंगी, मोहब्बत गई भाड़ में। हाँ, ये वही लड़की थी जो कभी मुझसे गले मिलने के बाद खिल जाया करती थी। हाँ, ये वही लड़की थी जो कभी मुझसे गले मिलने के बाद खिल जाया करती थी। वो भी कितनी भोली थी, अक्सर मेरी हालत की झूठी खबरें सुनकर मेरे गांव में आकर मुझसे मिल जाया करती थी। अच्छा खासा जा रही थी मैं, पता नहीं क्यों उसने मुझे रोक दिया। अच्छा खासा जा रही थी मैं, पता नहीं फिर से क्यों उसने मुझे रोक दिया। अपने पास बुलाया, गले लगाया, हाथ में चाकू लिया और पीठ में भोंक दी। तू मेरी ही आंखों के सामने किसी और के साथ यूं गया कि दोबारा कभी लौट के ना आया। तू मेरी ही आंखों के सामने किसी और के साथ यूं गया कि दोबारा कभी लौट के ना आया। अरे इस चेहरे को देखकर तो हर कोई पिघल जाता है, बस मुझे ये समझ में नहीं आता तुझे मेरा चेहरा देखकर कैसे तरस नहीं आया। माँ मेरे कपड़े कहाँ हैं? माँ मेरी बुक्स कहाँ हैं? माँ मेरी फोन को हाथ क्यों लगाया? माँ मेरी लाइफ में इंटरफेयर मत किया करो। माँ मेरे कपड़े कहाँ हैं? माँ मेरी बुक्स कहाँ हैं? माँ मेरी फोन को हाथ मत लगाया करो। माँ मेरी लाइफ में इंटरफेयर मत किया करो। ऐसी कौन सी माँ है इस दुनिया में जिनके ऊपर उनके बच्चों के लगाए हुए इल्जाम नहीं है? ऐसी कौन सी माँ है इस दुनिया में जिनके ऊपर उनके बच्चों के लगाए हुए इल्जाम नहीं है? आप होंगी। ऐसी कौन सी माँ है इस दुनिया में जिनके ऊपर उनके बच्चों के लगाए हुए इल्जाम नहीं है? और ये तुम खाना देखकर नाक सड़ाते हो ना, इतना है तो खुद बनाकर खा लिया करो। माँ है वो तुम्हारी गुलाम नहीं है।